बर्तमान सबुठ बड़ खबर बढ़ुची ताती 21 झड़ वर्षा। हालो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुं नरसिंहा क्रिएशंस प्रेजेंट। तेज पानीपाग को नहीं डिटेल्स इनफॉरमेशन वीडियो को शेष पर्यटन देखु। पूर्व वीडियो गोटे लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मान वीडियो को शेयर करनी। जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुआ बेल आइकन को बजाय रखिथांतु। तेबे राज्य में ग्रीष्म प्रभाव जारी रही। आसंता 24 घंटा मध्य राज्य में पाग सुखिला रहिब। सर्वोच्च तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस वृद्धि पाइब। तेबे यह समय झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ और बरगढ़ जिलार केतेक स्थान में कालबैशाखी हेबार संभावना रही। आसंता 21 तारिख पागरे परिवर्तन हेब। राज्य में अधिकांश जिले में झड़ वर्षा होबार संभावना रही। 21 नवरंगपुर नुआपड़ा बरगढ़ झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज कोरापुट रायगड़ा गजपति जिलार गोटे किंबा दुईटी स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा होबार संभावना रही। 22 तारिख में सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर जाजपुर भद्रक कटक सोनपुर बलांगीर नुआपड़ा बौद्ध कंधमाल जिलार गोटे किंबा दुईटी स्थान में झड़ वर्षा होबार संभावना रही। बुधवार राज्यर केतेक स्थान में पारद उपरमुहा रही। आंचलिक पाणीपाग कार्यालय पक्षर मिलता सूचना मुताबक बारिपदा और मालकानगिरी सर्वाधिक तापमात्रा 49 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर भुवनेश्वर 38.6 तालचेर 38.3 डिग्री टिटलागढ़ 38 नयगढ़ 38 एवं बौद्ध जिले में सर्वोच्च तापमात्रा 49 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर। तेबे सावधान रुहतु एवं सतर्क रुहतु जहाँकि बर्तमान बड़ खबर मारी आसुची वर्षा 21 ରୁ झड़ वर्षा। तेबे आगु पानीपाग डिटेल्स इनफॉरमेशन आम चैनल सहित जोड़ी रुहतु। पूर्व केवे भी आम चैनल को सब्सक्राइब करनथिले निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे।